Today we are going to study sensory, attentional and perceptual processes. Under this we are going to study sense modalities, visual sensations, auditory sensations, attentional processes, perceptual processes, principles of perceptual organizations, perceptions of like space, depth and distance, monocular cues and binocular cues, perceptual constancies. There are various objects around us we experience through our senses. Senses, for example, like we smell through nose, through ears, through our eyes. And sense organs collect information from environment. These sense organs collect information from our outside environment. These information become our knowledge bases. With the help of this process, these informations become our knowledge bases. So there are three most important processes determine our knowledge of the world. Number one is sensation, number two is perception, and number three is attention. तो अब हम इन तीनों को वन बाय वन करेंगे. So what is sensation? Sensation क्या होता है? ये process होता है that allow our brain to take in information via our five senses. In simple words, sensation is the ability to feel something physically. Okay, sensation is ability होती है जिससे हम physically कुछ भी feel कर सकें, especially by touching or a physical feeling. For example, a burning sensation in the middle of the chest. And this can be experienced and interpreted by our brain. ये जो चीजें होती हैं हम एक्सपीरियंस करते हैं और इंटरप्रेट करते हैं कैसे? by our brain. Now what is attention? Attention क्या होता है? Attention होता है हमारा behavioral and cognitive process of selectively concentrating on a discrete aspect of information. किसी भी एक सेलेक्टिव चीज पे कंसंट्रेट करना, किसी भी एक इंफॉर्मेशन के एस्पेक्ट पे कंसंट्रेट करना होता है हमारा अटेंशन. इन सिंपल वर्ड्स, द एक्ट और द पावर ऑफ फिक्सिंग द माइंड ऑन समथिंग. मतलब अपने माइंड को किसी एक ही चीज पे पूरा अटेंटिव होके फिक्स करना, उसको बोलते हैं अटेंशन. सो यहाँ पर कॉग्निशन का मतलब क्या है? कॉग्निशन का मतलब होता है it refers to the mental processes involving in gaining knowledge. जैसे अभी हमने पीछे पढ़ा कि हम आउटसाइड इन्वायरमेंट से नॉलेज गेन करते हैं अपने सेंसेस के थ्रू. तो ये क्या होता है? ये रिफर करता है मेंटल प्रोसेस को जो इन्वॉल्व होता है इन गेनिंग नॉलेज. नाउ व्हाट इज परसेप्शन? परसेप्शन क्या होता है? परसेप्शन refers to the way sensory information is organized. हमारी सेंसरी इंफॉर्मेशन कैसे इस वे में ऑर्गेनाइज्ड होती है, वो होता है हमारा परसेप्शन. ऑर्गेनाइज्ड, इंटरप्रेटेड और कॉन्शियसली एक्सपीरियंस्ड, लाइक द एबिलिटी टू नोटिस और टू अंडरस्टैंड समथिंग. ये होता है हमारा परसेप्शन. और इन सिंपल वर्ड्स आप ले लीजिए, लाइक अ पर्टिकुलर वे ऑफ लुकिंग एट और अंडरस्टैंडिंग समथिंग. बेसिकली एन ओपिनियन, आपका कोई भी ओपिनियन, किसी भी एक चीज को देखने का नजरिया, इसको बोलते हैं हम परसेप्शन. अब हमारा आता है व्हाट इज स्टिमुलस. स्टिमुलस क्या होता है? एनी ऑब्जेक्ट or event that elicits our sensory or behavioral response is an energy change, for example light or sound. तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है something that encourages activity in people or things. कोई भी चीज जो encourage करे एक्टिविटी को किसी भी एक इंसान में, ह्यूमन बीइंग में, पर्सन में या किसी भी एक चीज में, वो होता है हमारा स्टिमुलस. अब ये किससे रजिस्टर्ड होता है? इट रजिस्टर्ड बाय द सेंसेस. सेंसेस क्या होते हैं? फॉर एग्जाम्पल विजन, हियरिंग, टेस्ट एक्सेट्रा. अब ये क्या करता है? ये होता है हमारा कॉन्स्टिट्यूट होता है हमारा बेसिस ऑफ परसेप्शन. सो इन जनरल वर्ड्स, व्हाट इज स्टिमुलस? स्टिमुलस इज समथिंग दैट प्रोवोक्स और कॉज एन एक्शन और रिस्पॉन्स. कोई भी एक चीज जो प्रोवोक या कॉज करती है किसी भी एक्शन या रिस्पॉन्स को, वो होता है हमारा स्टिमुलस. Now external environment containing various stimuli.
इसका मतलब हमारा जो एक्सटर्नल एनवायरनमेंट है वो कंटेन करता है बहुत सी स्टिमुलाई. फॉर एग्जाम्पल सम दैट कैन बी सीन लाइक हाउस, जिनको हम अपनी आंखों से देख सकते हैं, जैसे हमारा घर. कुछ होती हैं जो हम सुन सकते हैं, वी हर्ड लाइक म्यूजिक. कुछ हो सकती हैं जिनको हम स्मेल कर सकते हैं लाइक फ्लावर और फ्रेगनेंस. कुछ हो सकती हैं जिनको हम टेस्ट कर सकते हैं लाइक सॉर और स्वीट्स. And we can experience some of them by touching experience like softness of floor. अब ये सारी स्टिमुलाई करती क्या है? All these stimuli provide us with a various kind of information. ये हमें अलग अलग तरीके की इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करती है. Now, human beings are bestowed with 7 sense organs, also called sensory receptors. Why? Because they receive or gather information from the various sources. क्योंकि हमें अलग अलग sources से information लाके देती है, जिससे हमारी knowledge और ज़्यादा increase होती है. So, next is external sense organs. External sense organs क्या होते हैं? एक्सटर्नल मतलब जो बाहर होते हैं, जिन्हें हम देख सकते हैं, सुन सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल हम देख सकते हैं हमारी आंखों से, हम टच कर सकते हैं अपनी स्किन से, हम टेस्ट कर सकते हैं अपनी टंग से, हम स्मेल कर सकते हैं अपनी नोज से, या हम हेयर कर सकते हैं अपने कानों से. तो ये होता है हमारा एक्सटर्नल सेंस ऑर्गन. नाउ अब आता है हमारा डीपर सेंस सिस्टम. तो ये डीपर सेंस सिस्टम कितने तरीके के होते हैं? 2 तरीके के. पहले क्या होता है हमारा? पहले होता है हमारा काइनेस्थेटिक एंड सेकेंड इज वेस्टिब्युलर. तो काइनेस्थेटिक क्या होता है? ये होता है हमारा द एबिलिटी टू नो एक्यूरेटली द पोजिशन एंड मूवमेंट्स ऑफ वन स्केलेटल जॉइंट्स. मतलब जो हमारा जो स्केलेटल में जो हमारे जॉइंट्स होते हैं, जैसे हमारा एल्बो हो गया, हमारे नी हो गई, ऐसे ये जितने भी जॉइंट्स होते हैं, ये इसके पास एबिलिटी होती है जानने की उनकी एक्यूरेट पोजीशंस और मूवमेंट्स को. इट रिफर्स टू सेंसरी इनपुट्स दैट occurs within the body. ये किस चीज को रिफर करता है? रिफर करता है सेंसरी इनपुट को, जो भी हमारे बॉडी के अंदर अकर होता है. नाउ वेस्टिब्युलर. तो हमारा वेस्टिब्युलर सिस्टम क्या होता है? वेस्टिब्युलर का मतलब होता है लाइक गुड बैलेंस. It improves vision. It improves visual tracking and hand skills. It develops and maintains like normal muscle tone. It supports language and development. It helps with the child's self-care and independence, and it also encourages self-regulation. तो ये सब करता है हमारा वेस्टिब्युलर.